गुड आफ्टरनून डियर स्टूडेंट, आर आर मेहता कॉलेज ऑफ साइंस एंड सी एल परीत कॉलेज ऑफ कॉमर्स पालनपुर, बीकॉम सेमेस्टर 3 इंग्लिश मीडियम, सब्जेक्ट कॉर्पोरेट अकाउंटिंग, यूनिट नंबर 1, वैल्यूएशन ऑफ गुडविल। डियर स्टूडेंट्स, इन आवर प्रीवियस लेक्चर्स वी कैलकुलेट एग्जाम्पल नंबर 6 एंड आई होप यू अंडरस्टैंड ऑल द पॉइंट्स हाउ टू कैलकुलेट द example to super profit method. Now in today's lecture I count example number 11. It is also to use super profit method and get your answer. So friends, today I choose a different type of example. In previous lecture, previous example, there is given all the informations related to the our profit. But now today I choose this example. So friends, in this example there is no give any informations to related to profit. So how we find out this? How to find out our answer? So now friends, you must watch this video and remind all the step in your mind. Now friends, I read to information related our example. So friends, example number 11. The following is the balance sheet of Anjana Limited as on 31st March 2012. Now on liability side, 10% cumulative preference share capital 3 lakhs, equity share capital 7 lakhs, general reserve 5 lakhs, 15% debenture 4 lakhs, creditors 1,50,000, bills payable 50,000, outstanding expenses 10,000, provision for taxation 2 lakhs, workman's compensation fund 20,000, workman's profit sharing fund 70,000, depreciation fund, building 50,000, machinery 1 lakhs, total outside 1,50,000. Now on asset sides, the goodwill 1 lakh, building into bracket at cost 7 lakhs, machinery into bracket at cost 8 lakhs, 10% taxable investment into bracket face value as rupees 1 lakhs, outside 1,20,000, shares in subsidiary companies 1 lakh, stock 2,80,000, debtors, so debtors is inside 2 lakhs, less bad debts reserve 10,000, outside 1,90,000, cash and bank balance 80,000, prepaid expense 30,000, advertisement suspense account 1,50,000, both side total 25,50,000. Now I read additional information. So friends, number 1, the present market value of the building is rupees 9 lakhs, while the remaining assets are to be taken at their book value. Number 2, the expected rate of return on capital employed is in the class of the business done by Anjana Limited is 10%. Number 3, income tax assessment up to the last year is completed and there remains no liability for that. The provisions for taxation equal to 50% of profit is created for this year. Number 4, the profit of the company before tax for last 3 years is increasing every year by rupees 90,000. Value of goodwill is to be calculated at 3 years purchase price of the weighted average super profit of last 3 years. So friends, आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमें यहाँ पे कौन सी additional information दी गई है. तो सबसे पहले बोला गया है कि जो building है उसकी market value कितनी है, 9 lakhs है, और बाकी की जो भी हमारी मिलकत जो भी एसेट्स है हमें वो वहाँ पे जो बैलेंस शीट में हमें जो उसकी प्राइस दी गई है वही हमें वहाँ पे लिखनी है.
यानी कि वही वही अमाउंट से हम परचेज कर लेते हैं। सेकंड, द एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न, यानी कि अंजना लिमिटेड जो है उसी के तरह जो बिजनेस कर रहे हैं उनके अंदर उनके जैसे बिजनेस करने वाले सब 10% वो है वो रेट ऑफ रिटर्न जो है वो वहाँ पे कैलकुलेट करते हैं और हमें भी वही कैलकुलेट करना है। इनकम टैक्स, यानी कि लास्ट ईयर तक कोई इनकम टैक्स का कोई भी प्रोविजंस नहीं है, यानी कि सब क्लियर हो गया है, लेकिन करंट ईयर में 50% प्रॉफिट पे इनकम टैक्स कैलकुलेट करना है। यहाँ पे देख लेते हैं हमारा ईयर कौन सा है, तो 2012 जो है वो उसी पे हमें ये कैलकुलेट करना है। ओके फ्रेंड्स, तो अब उसके बाद यहाँ पे सबसे अहम पॉइंट है ये इम्पोर्टेंट कि द प्रॉफिट ऑफ द कंपनी बिफोर टैक्स फॉर लास्ट 3 ईयर्स इज इंक्रीजिंग एवरी ईयर बाय 90,000 रुपीज। यहाँ पे ऐसा कहता है कि ऐसा कहा गया है कि हमारा जो प्रॉफिट है वो एवरी ईयर 90,000 रुपीज से इंक्रीज हो रहा है, लेकिन हमें यहाँ पे किसी प्रकार का जो कोई भी इंफॉर्मेशन है वो प्रॉफिट के रिलेटेड नहीं दी गई है। कोई बात नहीं फ्रेंड्स, एग्जाम्पल कैसे कैलकुलेट करना है वो मैं आपको सिखा दूंगा। यहाँ पे ये पॉइंट नया है इसीलिए मैंने एग्जाम्पल चूज किया है और आप सबको भी यहाँ पे एग्जाम में अगर एक एग्जाम्पल आता है तो आपको भी वो वहाँ पे वो कैलकुलेट कैसे करना है वो भी आप इस लेक्चर्स में सीख जाएंगे। तो फ्रेंड्स चलते हैं अपने कैलकुलेशन पे। नाउ फ्रेंड्स वी आर गोइंग टू स्टार्ट अवर एग्जाम्पल हाउ टू फाइंड आउट अवर नेट एसेट्स। तो स्टेप वन फ्रेंड्स, कैपिटल एम्प्लॉयड। तो फ्रेंड्स टोटल एसेट्स ओके एन रुपीज। तो फ्रेंड्स फर्स्ट बिल्डिंग, तो बिल्डिंग इन अवर एडिशनल इंफॉर्मेशन द बिल्डिंग न्यू वैल्यू इज 9 लैक्स एंड इन बैलेंस इट इज 7 लैक्स, सो वी यूज 9 लैक्स। देन आफ्टर मशीनरी 8 लैक्स, बट इन लाइब्रेरी साइड देर इज अ डेफिसिशन फंड 1 लैक्स बिकॉज हियर वी सो द मशीनरी एट कॉस्ट, यानी कि बुक वैल्यू एट कॉस्ट एंड हिज द डेप्रिसिएशन वी वुड नॉट डिडक्ट द डेप्रिसिएशन अमाउंट फ्रॉम मशीन प्राइस। सो नाउ फर्स्ट वी डिडक्ट द अमाउंट ऑफ डेप्रिसिएशन एंड देन आफ्टर नॉट डाउन द वैल्यू ऑफ मशीनरी। मशीनरी एट कॉस्ट 8 लैक्स माइनस डेप्रिसिएशन 1 लैक्स आउटसाइड 7 लैक्स। देन आफ्टर फ्रेंड्स हियर इज अ टू टाइप्स ऑफ इन्वेस्टमेंट, 10% टैक्सेबल इन्वेस्टमेंट एंड शेयर इन सब्सिडियरी कंपनीज। तो फ्रेंड्स इन लास्ट लेक्चर्स आई क्लियर योर कंसेप्ट अबाउट इन्वेस्टमेंट एंड फ्रेंड्स आई टोल्ड इन माय प्रीवियस लेक्चर कि फ्रेंड्स देयर आर 3 टाइप्स ऑफ इन्वेस्टमेंट इज अ ट्रेड इन्वेस्टमेंट एंड रिमेनिंग इज नॉन ट्रेडिंग इन्वेस्टमेंट। तो फर्स्ट इज इन्वेस्टमेंट अगेंस्ट प्रोविडेंट फंड, डिबेंचर सिकिंग फंड इन्वेस्टमेंट एंड शेयर्स इन सब्सिडियरी कंपनीज। तो फ्रेंड्स यू रिमाइंड इन योर माइंड ओके थ्री इन्वेस्टमेंट। नंबर वन इन्वेस्टमेंट अगेंस्ट पीएफ प्रोविडेंट फंड, डिबेंचर डेप्शन इन्वेस्टमेंट एंड शेयर्स इन सब्सिडियरी कंपनी and then the remaining all are non-trading investment. So here is the shares in subsidiary companies trading investment. So we use or we include this amount in our assets. So now friends, share in subsidiary companies 1 lakhs. Then after stock, 2,80,000, 2,80,000, debtors 1,90,000, cash and bank 80,000, prepaid expense 30,000, total 22,80,000. Now less total liability. So friends, now 15% debentures, creditors, bills payable, outstanding expense, provision for taxation. So this is our liabilities. Now workmen's compensation fund. So friends, this is not our liability in this example, but when any claim against workmen's compensation fund,
that time this become our liabilities. But in our example, there is no any claim against workmen's compensation fund, so this is not our liabilities. Now workmen's profit sharing fund, so this is our liabilities. When the company make the profit, then company share the part of profit to their employee. So this is a liability for our example. So now note down. So friends, you can see 15% debenture 4 lakhs, creditors 1,50,000, bills payable 50,000, outstanding expense 10,000, provision for taxation 2 lakhs, and workmen's profit sharing fund 70,000. Now total 8,80,000. So net assets 22,80,000 minus 8,80,000 to 40,000. Now less preference share capital. So friends, you can see here 10% community preference share capital 3 lakhs. So we note down 3 lakhs. So now capital employed is 11 lakhs. We complete our first step, 11 lakhs our answer. Now step 2, expected profit. So friends, the equation of expected profit is equal to capital employed multiply rate of return upon 100. Now put the sum in our equation. So 11 lakhs multiply 10 upon 100. So 1,10,000. Now we find out our expected profit. Now going to in our third step, average profit. The average profit. So friends, here is no give any ideas, any amount to our profit, but give a hint in our balance sheet. So friends, here I note down profit for 2012. So in the balance sheet, okay, which point? The provision for taxation at 50% is 2 lakhs. So friends, now we could see, friends, here you can see provision for taxation 2 lakhs. Okay, and which year? To friends, 2012. Means friends, is a give a one hint to find out total profit. So how? So if the 50% is the profit is 2 lakhs, so 100% is how much? So friends, 2 lakhs multiply 100 upon 50 is equal to 4 lakhs. So friends, our profit is 4 lakhs and 50% tax 2 lakhs. Okay friends, so we use descending method and find out our profit. We use taxable tax and find out our total profit. Now friends, we use this information and find out our profit. So here friends, we going to downward to upward. So first we note down 2012, okay, to 4 lakhs. So here is profit. So friends, you can see here the profit of the company before tax for last 3 years is increasing every year by rupees 90,000. Means kya kya wo cancel ke hamara profit every year jo hai wo 90,000 increase ho raha hai. So friends, aap dekhiye yahan pe ke 4 lakhs minus 90,000, okay. तो कितना आ गया हमारा आंसर? आप देख लीजिए यहाँ पे 3,30,000. नाउ अगेन फ्रेंड्स, 3,10,000 माइनस 90,000. तो फ्रेंड्स यू कैन सी आंसर. ओके फ्रेंड्स, तो अब यहाँ पे हम देखते हैं कि हमारा 2010 का प्रॉफिट कितना है, 2 लाख, ओके 20,000. अब यू इंक्लूड 90,000. सो द प्रॉफिट इन 2011 इज 3,10,000. ओके, अगेन यू ऐड द अमाउंट 90,000. सो इन 2010 आवर प्रॉफिट इज 4 लाख.
फिर से एक बार आपको यहाँ पे समझा देता हूँ फ्रेंड्स कि हमारा 2012 का प्रॉफिट हमें दिया गया नहीं था, हमें इस एग्जांपल में कहीं पे भी प्रॉफिट के बारे में कुछ भी नहीं बोला गया था, सिर्फ हमें बैलेंस शीट में इतना बताया कि प्रोविजन फॉर टैक्सेशन 2 लैक्स बिकॉज, और हमें यहाँ पे दी इंफॉर्मेशन दी थी कि इनकम टैक्स असेसमेंट अप टू लास्ट ईयर इज कंप्लीटेड एंड देयर रिमेन्स नो लायबिलिटी फॉर दैट, मीन्स कि हमारे जो 2010 और 11 है उनका इनकम टैक्स जो भी असेसमेंट था वो सब क्लियर हो गया है और उनके रिलेटेड कोई भी लायबिलिटी जो है वो अब नहीं है। नाउ द प्रोविजन फॉर टैक्सेशन इक्वल टू 50% ऑफ प्रॉफिट इज क्रिएट फॉर दिस ईयर, और हमें यहाँ पे ये कहा गया है कि इस साल के लिए हमने 50% जो टैक्स है वो कैलकुलेट करके प्रॉफिट पर कैलकुलेट करके इस साल के हमने प्रोविजंस वहाँ पे क्रिएट की हुई है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे प्रोविजन फॉर टैक्स हमने कितना किया 2 लैक्स, तब इसको हमने यूज करके 2012 का हमने यहाँ पे प्रॉफिट फाइंड आउट कर लिया। देख लीजिए कि अगर आपके 50% पे आपका टैक्सेबल जो अमाउंट है वो 2 लैक्स है तो 100% पे कितना होगा, तो होगा वो 4 लैक्स, यानी कि हमारा प्रॉफिट हो गया 4 लैक्स। फिर हमने क्या किया कि 2012 है इसमें प्रॉफिट हमने वहाँ पे डाल दिया 4 लैक्स। अब हमें बोला गया था कि भाई एवरी ईयर प्रॉफिट इज इंक्रीज 90,000, तो इंक्रीज हो रहा है मतलब हमें वहाँ पे अमाउंट डिडक्ट करनी है, तो 4 लैक्स माइनस 90,000 यानी कि 3 लैक्स 10,000, 3 लैक्स 10,000 माइनस 90,000 इज इक्वल टू 2 लैक्स 20,000। अब आप सिक्वेंस में आइए कि 2010 में आपका प्रॉफिट कितना था 2 लैक्स 20,000, अब 90,000 क्या क्या इंक्रीज किया, तो 2011 में कितना हो गया 3 लैक्स 10,000 हो गया। अब उस पर फिर से हमने इंक्रीज किया, कितना किया 90,000, तो 2012 कितना हो गया 4 लैक्स। तो फ्रेंड्स आपको समझ में आ गया होगा कि जब इंक्रीज हो रहा था मतलब डिडक्ट करना है अमाउंट, नीचे से ऊपर जाना है, और डिक्रीज हो रहा है मतलब फ्रेंड्स हमें ऊपर से नीचे आना है। अब समझ लीजिएगा ये ऑपोजिट साइट है, इंक्रीज हो रहा है मतलब नीचे से ऊपर जाना है, डिक्रीज तो ऊपर से नीचे आना है। फ्रेंड्स आई होप यू अंडरस्टैंड दिस पॉइंट। नाउ फ्रेंड्स तो 2 लैक्स 20,000 मल्टीप्लाई 1 इज इक्वल टू 2 लैक्स 20,000, 3 लैक्स 10,000 मल्टीप्लाई 2 इज इक्वल टू 6 लैक्स 20,000, 4 लैक्स मल्टीप्लाई 3 इज इक्वल टू 12 लैक्स, टोटल 20 लैक्स 40,000। नाउ वेटेज एवरेज प्रॉफिट इज इक्वल टू टोटल वेटेज प्रॉफिट अपॉन टोटल वेट, तो फ्रेंड्स वेट इज 3 + 2 + 1 इज इक्वल टू 6। नाउ 20 लैक्स 40,000 अपॉन 6 इज इक्वल टू 3 लैक्स 40,000। नाउ वी फाइंड आउट अवर एवरेज प्रॉफिट, तो फ्रेंड्स वेटेज एवरेज प्रॉफिट इज इक्वल टू 3 लैक 40,000। नाउ माइनस इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट बट विच नॉन ट्रेडिंग, तो फ्रेंड्स नाउ अगेन वी गोइंग इन टू अवर बैलेंस शीट। तो हियर सेल इन सब्सिडरी इज अ ट्रेडिंग इन्वेस्टमेंट, सो 10% टैक्सेबल इन्वेस्टमेंट इज अ नॉन ट्रेडिंग इन्वेस्टमेंट एंड फेस वैल्यू इज 1 लैक्स, हियर इज अ मार्केट प्राइस 1,20,000। बट यू नोट डाउन फ्रेंड्स एवरी टाइम वी कैलकुलेट द इंटरेस्ट ऑन इट्स फेस वैल्यू नॉट मार्केट वैल्यू। तो फ्रेंड्स 10 टैक्सेबल इन्वेस्टमेंट 1 लैक्स मल्टीप्लाई 10 upon 100, सो 10,000। नाउ 3,40,000 माइनस 10,000, द आंसर इज 3,30,000। नाउ माइनस टैक्सेशन एट 50%, तो 3,30,000 अपॉन 2 इज इक्वल टू 1,65,000, तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेशन 1,65,000 माइनस या डिडक्ट अगेन लेस प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड। तो इन अवर एग्जाम्पल द प्रेफरेंस शेयर अमाउंट इज 3 लैक्स एंड द परसेंट इज 10, सो नाउ द डिविडेंड इज 30,000। यू कैन सी इन बैलेंस शीट 10% कम्युनिटी प्रेफरेंस शेयर, तो 10% इज अ डिविडेंड रेट एंड अमाउंट इज अ 3 लैक्स, सो वी फाइंड आउट 30,000। नाउ एवरेज प्रॉफिट इज 1,35,000। नाउ स्टेप फॉर सुपर प्रॉफिट, सुपर प्रॉफिट इज इक्वल टू एवरेज प्रॉफिट माइनस एक्सपेक्टेड प्रॉफिट, तो वी फाइंड आउट एवरेज प्रॉफिट 1,30,000 एंड अवर एक्सपेक्टेड प्रॉफिट इज 1,10,000। नाउ द डिफरेंस इज 25,000 एंड स्टेप 5 गुडविल, गुडविल इज इक्वल टू सुपर प्रॉफिट मल्टीप्लाई नंबर ऑफ परचेज ईयर्स,
तो फ्रेंड्स सुपर प्रॉफिट इज 25,000 मल्टीप्लाई 3. Why we use 3? Because in our example, in the last line, value of goodwill is to be calculated at 3 years purchase. Yani ki 3 years. So, we note down 3 years. So, friends, the answer is 75,000 rupees. Okay, friends. Friends, I hope you understand this example. And I request to all the students, once again, you do practice at home. To this example, because this is a very important example and this point is new for you. The profit of the company before tax for last 3 years is increasing every year by 90%. So I request to all students, please do practice at home once, twice, three times and you become an expert. Okay, thank you.